बारिश की बात करें तो बारिश किसको पसंद नहीं है, बारिश सबको अच्छी लगती है। दोस्तों, जब बारिश होती है तो बारिश की बूंदें सूखी धरती पर गिरती हैं तो एक अलग ही प्रकार की सौंधी खुशबू आती है जो दिल खुश कर देती है, जिसमें एक अपनापन सा होता है। ये खुशबू हमारे तनाव मतलब गुस्सा आना, चिड़चिड़ापन, कहते नहीं है मूड खराब है मेरा, हाँ इसी मूड को 60% तक बदल देती है ये खुशबू मिट्टी में पाए जाने वाले बैक्टीरिया के कारण आती हैं। तो दोस्तों, कमेंट करके ज़रूर बताना ये जानकारी आपको कैसी लगी।